आज जैसे भाई हम छत पे चढ़ते हैं तो अपने सारे कबूतर बंद होते हैं और आज का मौसम देख सकते हो भाई कितना ज़्यादा ख़राब हो रहा था। फिर क्या भाई हम अपने गोले कबूतर सारे उड़ा देते हैं। और भाई इस कबूतर को देखो डेली बाल्टी में दाना खाता है और देखो भाई हमारा कलपोटे कबूतर कितना बिन लग जाता है और आखिरकार ये आ ही जाता है। फिर क्या भाई हम अपने गोले कबूतरों का दाना कर देते हैं और भाई ये देखो कितने सारे जंगली कबूतर यहाँ दाना खा रहे होते हैं। फिर क्या भाई हम चल देते हैं अपने मद्रासी कबूतरों की ओर और इनको भी दाना डाल देते हैं। और देखो भाई इस गोले वाली छत पे भी कितने सारे जंगली कबूतर आके दाना खा रहे होते हैं। फिर क्या भाई हम अपने कबूतरों का पानी कर देते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय।